ଆଜିର ଗଣିତ ଶିକ୍ଷା କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି। ଆମେ ଦଶମ ଶ୍ରେଣୀର ବୃତ୍ତ ଅଧ୍ୟାୟ ଉପରେ ଆଲୋଚନା କରୁଛେ। ଆଗରୁ ଆମେ ତିନୋଟି ଭାଗରେ କିଛି କିଛି ପଢ଼ିଛେ, ଆଲୋଚନା କରିଛେ ଏବଂ ପ୍ରଶ୍ନ ସମାଧାନ କରିଛେ। ଆଉ ପୂର୍ବ ଅଧ୍ୟାୟରେ ମନେ ପକାଅ, ତୃତୀୟ ଅଧ୍ୟାୟରେ ଆମେ ଉପପାଦ୍ୟ 8 ଏବଂ 9 ପଢ଼ିଥିଲେ ଏବଂ ତା'ର ଅନୁସିଦ୍ଧାନ୍ତ ଏବଂ ପ୍ରମେୟ ମଧ୍ୟ ପଢ଼ିଥିଲେ। ଆଜି ଆମେ ସେଇ ଯାହା ପଢ଼ିଲେ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତାକୁ ନେଇ କିଛି ପ୍ରଶ୍ନ ସମାଧାନ କରିବା। ଆମେ ଯେତେ ପ୍ରଶ୍ନ ସମାଧାନ କରିବା ସେତି ଆମେ ଉପପାଦ୍ୟଗୁଡ଼ିକର ପ୍ରୟୋଗ ସହିତ ନିଜେ ପରିଚିତ ହେବା ଏବଂ ପରୀକ୍ଷାରେ ସର୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ହେଉ କିମ୍ବା ଲଙ୍ଗ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ହେଉ ଖୁବ୍ ସହଜରେ ଆମେ ସମାଧାନ କରିପାରିବା। ତେଣୁ ଆସିବା ଗୋଟିଏ ପ୍ରଶ୍ନକୁ ଆସିବା। ପ୍ରଥମେ ମୁଁ ସର୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନେଇଛି। ପରୀକ୍ଷାରେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ସର୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆସିଥାଏ, ତୁମେ ଜାଣିଛ, ଫିଲ୍ ଇନ୍ ଦ ବ୍ଲାଙ୍କସ୍ ଆସୁଛି, କ୍ଷୁଦ୍ର ଉତ୍ତରମୂଳକ ପ୍ରଶ୍ନ ଆସୁଛି। ପ୍ରଥମ ସର୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ରେ ଦେଖ, ଗୋଟିଏ ବୃତ୍ତର କେନ୍ଦ୍ର ଓ, ଏକ ଜ୍ୟା ଏବିର ମଧ୍ୟବିନ୍ଦୁ ଡି ଏବଂ କୋଣ ଓ ବି ଡି ସମାନ 45 ଡିଗ୍ରୀ ହେଲେ ଓ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧର ଦୈର୍ଘ୍ୟ 6√2 ସେଣ୍ଟିମିଟର ହେଲେ ଜ୍ୟା ଏବିର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କର। ଆମେ ବୋର୍ଡ଼ରେ ଏହି ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତରଟି କରିବା। ମୁଁ ପ୍ରଶ୍ନଟି ମୋ ସାଙ୍ଗେ ଆଣିଛି। ଯେହେତୁ ସର୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆମକୁ ବେଶୀ କିଛି ଲେଖିବା ଦରକାର ନାହିଁ, ଆମେ ପ୍ରକୃତରେ ରଫ୍ରେ ତା'ର ଆନ୍ସର୍ଟି ନିଜେ କଷିବା ଏବଂ ଆନ୍ସର୍ଟି ଲେଖିବାକୁ ପଡ଼ିଥାଏ। ଗୋଟିଏ ବୃତ୍ତର କେନ୍ଦ୍ର ଓ, ଏହାର ଏକ ଏବିର ମଧ୍ୟବିନ୍ଦୁ ହେଲା ଡି। ଯେହେତୁ ଏବିର ମଧ୍ୟବିନ୍ଦୁ ଡି ଦେଇଛି, ଆମେ ଜାଣିବା ଯଦି ଆମେ ଓଡ଼ିକୁ ଯୋଡ଼ିଦେବା ତାହା ଏବି ପ୍ରତି ଲମ୍ବ ହେବ ଏବଂ ଆମକୁ ଦତ୍ତ ଅଛି ଯେ କୋଣ ଓ ବି ଡି, କୋଣ ଓ ବି ଡି ସମାନ 45 ଡିଗ୍ରୀ, 45 ଡିଗ୍ରୀ ବୋଲି ଦିଆହେଇଛି ଏବଂ ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଦେଇଛି 6√2 ସେଣ୍ଟିମିଟର। ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ଓ ବିର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଦେଲା 6√2 ସେଣ୍ଟିମିଟର ଏବଂ ପ୍ରଶ୍ନଟି ହେଲା ଏବିର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କର। ଏବେ ଚିନ୍ତା କର, ଏଇଟା ଗୋଟିଏ ସମକୋଣୀ ତ୍ରିଭୁଜ। ସମକୋଣୀ ତ୍ରିଭୁଜରେ ଯଦି ଏଇଟା 45 ଡିଗ୍ରୀ ହେଲା, ନଚେତ୍ ତୁମେ ଆମେ ଯଦି ଏଓକୁ ଯୋଡ଼ିଦେବା, ଏଓକୁ ଯୋଡ଼ିକି ଦେଖ, ଆମେ କ'ଣ ପାଇବା? ସମଦ୍ୱିବାହୁ ତ୍ରିଭୁଜ ପାଇବା। ସମଦ୍ୱିବାହୁ ତ୍ରିଭୁଜରେ ଏଇଟା ଯଦି 6√2 ହେଲା, ଇଏ ମଧ୍ୟ ହେବ 6√2, କାହିଁକିନା ଏ ବି ଆଉ ଓ ଏ ସମାନ। ତାପରେ ଯଦି ସମକୋଣୀ ତ୍ରିଭୁଜ ନେଉଛେ, ଏଇଟା 45 ଡିଗ୍ରୀ, ଏଇଟା 90 ଡିଗ୍ରୀ, ଏଇଟା ବି ମଧ୍ୟ ହେବ 45 ଡିଗ୍ରୀ। ତେଣୁ ଇଏ ମଧ୍ୟ ହେଲା ଗୋଟିଏ ସମକୋଣୀ ସମଦ୍ୱିବାହୁ ତ୍ରିଭୁଜ। ତେଣୁ ଆମେ ପିଥାଗୋରସ୍ ଉପପାଦ୍ୟ ଅନୁସାରେ ଲେଖିପାରିବା ସମକୋଣୀ ସମଦ୍ୱିବାହୁ ତ୍ରିଭୁଜ, ଓ ଡି ସମାନ ଡି ବି। ତେଣୁ ଓ ଡିର ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ ଡିବିର ସ୍କୋୟାର୍ ସମାନ ଓ ବିର ସ୍କୋୟାର୍। ଓ ଡି ଆଉ ଡି ବି ସମାନ, ଆମେ ତାକୁ ଯଦି ଲେଖିପାରିବା ଯେ ଡିବିର ବର୍ଗ 2 ଡିବିର ବର୍ଗ ସମାନ ଓ ବିର ବର୍ଗ। ଓ ବିର ବର୍ଗ କେତେ ହେବ? 6√2ର ବର୍ଗ, ବା 2 ଡିବି ସ୍କୋୟାର ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 36 × 2 = 72। ତେଣୁ ଡିବିର ସ୍କୋୟାର ହେଲା 72 × 2 = 36, ବା ଡିବି ହେଉଛି 6 ସେଣ୍ଟିମିଟର, ଡିବିର ଦୈର୍ଘ୍ୟ 6 ସେଣ୍ଟିମିଟର। ଯଦି ଡିବି 6 ସେଣ୍ଟିମିଟର ହେଉଛି, ତା'ର 2 ଗୁଣ, ଏବିର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ହେବ 12 ସେଣ୍ଟିମିଟର। ଯଦି କ୍ଷୁଦ୍ର ଉତ୍ତରମୂଳକ ପ୍ରଶ୍ନ ହୋଇଥାଏ, ଆମେ ଉତ୍ତରଟି ଲେଖିବା ଖାତାରେ। ଯଦି ଫିଲ୍ ଇନ୍ ଦ ବ୍ଲାଙ୍କସ୍ ଟାଇପ୍ର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ହୋଇଥାଏ, ତାହେଲେ ଆମେ ଉତ୍ତରଟି ରଫ୍ରେ କରିକି ତାପରେ ଆନ୍ସର୍ଟି କେବଳ ଆମେ ଲେଖିବା। ଯେତେ ପ୍ରଶ୍ନ ଆମେ ସମାଧାନ କରିବା ସେତେ ଜଲ୍ଦି ଆମେ ଆନ୍ସର୍ କରିପାରିବା। ତେବେ ଆଉ ଗୋଟେ ପ୍ରଶ୍ନକୁ ଯିବା, ସେମିତି କ୍ଷୁଦ୍ର ଉତ୍ତରମୂଳକ ପ୍ରଶ୍ନ। ଗୋଟିଏ ବୃତ୍ତର 2ଟି ଜ୍ୟା ଏ ବି ଆଉ ବି ସି, ଏ ବି ବି ସି ପ୍ରତି ଲମ୍ବ, ଏବିର ଦୈର୍ଘ୍ୟ 3 ସେଣ୍ଟିମିଟର ଆଉ ବିସିର ଦୈର୍ଘ୍ୟ 4 ସେଣ୍ଟିମିଟର, ବୃତ୍ତର କେନ୍ଦ୍ରରୁ ବିସିର ଦୂରତା କେତେ? ଉତ୍ତରଟି ଆମେ ଦେଖିବା। ଗୋଟିଏ ବୃତ୍ତର 2ଟି ଜ୍ୟା ଏ ବି ଆଉ ବି ସି, ଆମକୁ ଦିଆହେଇଛି ଯେ ଏ ବି ବି ସି ପ୍ରତି ଲମ୍ବ, ତେଣୁ ଏଇ କୋଣଟି ହେଲା 90 ଡିଗ୍ରୀ, ଏ ବି ବି ସି ପ୍ରତି ଲମ୍ବ। ଏବିର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଦେଇଛି 3 ସେଣ୍ଟିମିଟର ଆଉ ବିସିର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ହେଲା 4 ସେଣ୍ଟିମିଟର।
एबी रो दैर्घ्य 3 सेंटीमीटर एवं बीसी रो दैर्घ्य 4 सेंटीमीटर वृत्तर केन्द्र रु बी बिंदु प्रति दूरता निर्णय करिया को कहिछि एई प्रश्न टी मु नेबार कारण हैला आ पूर्व अध्याय रे आमे ओटे प्रश्न करथिले समाधान मने पकाओ जे जानिथिले जदि दुईटी ज्या परस्पर प्रति लंब हुअंती तेबे वृत्तर केन्द्र आउ ए सी गोटे सरल रेखा रे अवस्थित हेबे पिला माने तुमे देखिबो तुमर केते गुडी अधिकांश प्रश्नर आमे अनुशीलनी रे तुमर बही रे जेते प्रश्न अछि तार प्रयोग करी जेते प्रमाण अछि तार प्रयोग करी आमे क्षुद्र प्रश्न गुडीक समाधान करी परिबा खूब सहज रे तेणु सेई प्रश्न जो आमे प्रमाण करथिले तार प्रयोग करी ए प्रश्नटी आमे खूब सहज रे समाधान करी परिबा आमे जानले ओ बिंदु आउ ए सी गोटे सरल रेखा रे अवस्थित तेणु ए बी सी एठी हे गला हमर ओटे समकोणी त्रिभुज जेहेतु ए बी सी समकोणी त्रिभुज आमे ए सी रो दैर्घ्य किपरि पाइबा ए सी रो दैर्घ्य हैला 3 रो वर्ग प्लस 4 रो वर्ग रो वर्गमूल ए सी हैला कर्ण बाहु ए बी आउ बी सी समकोणी त्रिभुज रो तेणु पिथागोरियो त्रयी रु आमे पाउचे ए सी रो दैर्घ्य हैला 5 सेंटीमीटर अच्छा तुम्हें देखि पारुछ एठी ओ बी मध्य व्यासार्ध एओ आउ ओ सी मध्य व्यासार्ध तेणु जदि ए सी व्यास 5 सेंटीमीटर होउची ओ बी ओ ए आउ ओ सी हबो व्यासार्ध व्यासर अधा बा 2.5 सेंटीमीटर तापरे आमे दुईटी क्षुद्र उत्तरमूलक प्रश्नर समाधान कले तापरे आमे नेक्स्ट प्रश्न को जीवा परवर्ती प्रश्न को जीवा परवर्ती प्रश्नटी एक दीर्घ उत्तरमूलक प्रश्न एटा मु स्लाइड रे करके आनी छी तबे देखि पारो प्रश्नटी अछि प्रमाण कर जे एक समकोणी त्रिभुजर कर्णर मध्यबिंदु एहार परिवृत्तर केन्द्र अटे आमे जहाँ आगुरु पढ़ीचे तार एटा तार प्रमाण करीचे तार विपरीत कथन परि प्रश्नटी तेणु एठी आमर दत्त अछि जे त्रिभुज ए बी सी रे कोण ए बी सी 90 डिग्री समकोणी त्रिभुज बोली कहिछि ओ ए सी रो मध्यबिंदु आमे प्रमाण करिबा जे ए बी सी रो परिवृत्तर केन्द्र हैला ओ अर्थात ओ को केन्द्र नै एओ को व्यासार्ध नै वृत्त अंकन कले ता उपरे ए बी सी 3 बिंदु रहिबो सेतिपाई आमे कौन करिबा बीओ को वर्धित करिबा डी पर्यंत जेपरि बीओ समान डीओ अंकन करिबा बीओ समान डीओ परि तापरे डीसी को जोड़ी दबा प्रमाण देख त्रिभुज एओ बी एवं त्रिभुज सीओ डी मध्य रे आमे जानिचे एओ समान सीओ ओ बिंदु एसी रा मध्य बिंदु बोले दत्त अछि तापरे आमे अंकन करिचे बीओ समान डीओ त्रिभुज दुईटी मध्य रे देख कोण ए ओ बी रो परिमाण एवं कोण सी ओ डी रो परिमाण समान एहा होची प्रतिप कोण अतएव आमे कहिबा त्रिभुज ए ओ बी सर्वसम त्रिभुज सी ओ डी एटा बाको बा सर्वसमता दुईटी बाहु समान एवं तार अंतस्थ कोण समान बाको बा सर्वसमता अनुसार त्रिभुज दुईटी सर्वसम अतएव ए बी समान सी डी अनुरूप बाहु ए बी आउ सी डी समान एवं कोण बी ए ओ अनुरूप कोण बी ए ओ आउ ओ सी डी मध्य समान हेबो बी ए ओ ओ सी डी किंतु जदि आमे ए बी आउ सी डी रेखाखंड को लक्ष्य करिबा एवं ए सी को तार छेदक भाव रे नबा एकांतर कोण बी ए ओ आउ ओ सी डी समान हितिवारु आमे कहि परिबा ए बी समांतर सी डी ए बी सी डी समांतर कोण बी 90 डिग्री एवं ए बी इक्वल टू सी डी तेणु ए बी सी डी एक आयत चित्र ए बी सी डी आयत चित्र होइतिबारु ए सी समान बी डी आयत चित्रर कर्ण समान हेथाय तेणु हाफ ए सी समान हाफ बी डी हाफ ए सी हैला एओ हाफ बी डी हैला बीओ तेणु आमे लेखि परिबा एओ समान बीओ आगुरु आमे जानिचे एओ समान सीओ दत्त थिला एबे प्रमाण कले एओ समान बीओ तेणु एओ बीओ आउ सीओ रो दैर्घ्य समान हेतिबारु
ओ को जदि आमे केन्द्र नै एओ को व्यासार्ध नै वृत्त अंकन करिबा तेबे सेही वृत्त उपरे ए बी एवं सी बिंदु अवस्थित हेबे। तेणु ओ बिंदु हेला त्रिभुज एबीसी रा परिवृत्तर केन्द्र। आमे दुईटी क्षुद्र उत्तरमूलक प्रश्न एवं गोटे दीर्घ उत्तरमूलक प्रश्न समाधान कले बर्तमान आमे आउ गोटे दीर्घ उत्तरमूलक प्रश्नर समाधान करिबा। मो पाखरे स्लाइड रे प्रश्न अछि एवं तार उत्तर अछि किपरि प्रश्नर उत्तर लेखा हुए आमे देखिनबा। एटी बहुत एक उपादेय प्रश्न परीक्षा रे आसी थाए। प्रश्नटी हेला गोटे वृत्तर एक बहिस्थ बिंदु पी मध्य देई अंकित दुईटी छेदक वृत्त को ए बी सी ओ डी बिंदु रे छेद करंती। जेपरी पी ए बी अर्थात पी बिंदु परे ए बिंदु तापरे बी बिंदु आसुची पी सी डी पी बिंदु परे सी बिंदु एवं तापरे रहुची डी बिंदु। दत्त अछि जे ए बी समान सी डी ए बी एवं सी डी रो दैर्घ्य समान हुए। प्रमाण कर जे पी ए आउ पी सी रो दैर्घ्य समान हेबो एवं ए सी बी डी सहित समांतर हेबो। यार देख प्रामाण्यर दुईटी भाग अछि दुईटी जिनस हमको प्रमाण करियाको हेबो। प्रथम हैला पीए आउ पीसी समान बोली प्रमाण करिबा एवं प्रमाण करिबा एसी आउ बीडी समांतर। तेणु आमे दत्त लेखिबा वृत्तर बहिस्थ बिंदु पी मध्य देई अंकित दुईटी छेदक वृत्त को ए बी एवं सी डी बिंदु रे छेद करुछंती। सामान्य कथन अनुसार आमे दत्त लेखिले चित्र मध्य कले एवं दत्त अछि ए बी समान सी डी प्रामाण्य पीए समान पीसी एटा फर्स्ट पार्ट। सेकेंड पार्ट हैला एसी समांतर बीडी सेथिमाई आमको अंकन करिबाकु होबो वृत्तर केन्द्र ओ ठारु एबी आउ सीडी प्रति आमे लंब अंकन करिबा। लंब ओएम एवं ओएन हौ एवं तापरे ओ आउ पी कु जोडी देबा ओपी अंकन करा जाउ। प्रमाण रे देख आमको दत्त अछि एबी आउ सीडी समान तेणु तार अधा एबी रो अधा एवं सीडी रो अधा मध्य समान हबो। हाफ एबी समान हाफ सीडी हाफ एबी हैला एम आउ हाफ सीडी हैला एनसी। सही परी एम सांगे समान बीएम एवं सीएन सांगे समान डीएन तेणु एम बी आउ एन डी मध्य समान हेबो। एटा होची आमे समीकरण एक लेखिनौ। वर्तमान त्रिभुज ओ एम पी आउ त्रिभुज ओ एन पी को जदि आमे तुलना करिबा आमे जानिचे जे कोण ओ एम पी समान कोण ओ एन पी समकोण लंब अंकन करिचे आमे एवं आमे जानिचे ओ एम समान ओ एन कारण उपपाद्य आठ रे आमे पढ़िचे सम दैर्घ्य विशिष्ट ज्या माने तांको केन्द्र ठारु सम दूरवर्ती तेणु ओ एम आउ ओ एन समान होउची। ओपी हेला साधारण बाहु दुई त्रिभुजर साधारण बाहु त्रिभुज ओ एम पी आउ त्रिभुज ओ एन पी रे समकोण हेला कोण एम आउ एन समान ओपी साधारण बाहु ओ एम आउ ओ एन समान तेणु त्रिभुज दुईटी सर्वसम सक बा सर्वसम्मता अनुसार त्रिभुज दुईटी सर्वसम तेणु आमे कहि परिबा एम पी इज इक्वल टू एन पी अनुरूप बाहु समान होउची त्रिभुज सर्वसम होइतिबारु। आगुरु आमे लेखिजे एम आउ एन सी समान एबे लेखिले एम पी आउ एन पी समान एम पी रु एम वियोग करदेली एन पी रु एन सी वियोग करदेली ताले आमे कौन पाउजे एम पी रु एम वियोग करदेले पी ए पाइले एन पी रु एन सी वियोग कले पाइले पी सी तेणु प्रमाणित हैला पी ए आउ पी सी समान। वर्तमान नेक्स्ट पार्ट प्रमाण करिवा पे आमे कौन करिवा एम पी आउ एन पी जो समान अच्छी बोली जाणीचे आगुरु प्रमाण करथिले मन पकाओ इक्वेशन वन एम बी समान एन डी एम पी रे एम बी जोग कली एन पी रे एन डी जोग कले आमे कौन पाइले एम पी आउ एम बी जोग हेले पी बी एन पी आउ एन डी जोग हेले पी डी पी बी आउ पी डी समान हेला ठू त्रिभुज पी बी डी कु लक्ष्य कर पी बी आउ पी डी समान तेणु त्रिभुज पी बी डी एक सम दुई बाहु त्रिभुज तेणु तांकर कोण सम्मुखीन बा कोण समान बाहुर सम्मुखीन कोण कोण पी बी डी समान कोण पी डी बी
किंतु इक्वेशन टू रे आमे लिखीचे पीए आउ पीसी समान त्रिभुज पीएसी सम दुई बाहु त्रिभुज पीएसी मध्य सम दुई बाहु त्रिभुज तेणु कोण पीएसी इज इक्वल टू कोण पीसीए त्रिभुज पीबीडी रे पीबीडी कोण कोण पीडीबी एवं कोण पी मिसले 180 डिग्री त्रिभुजर तीन कोणर समष्टि 180 डिग्री सेहीपरि पीएसी रे तीन कोणर समष्टि 180 डिग्री कोण पीएसी प्लस कोण पीसीए प्लस कोण पी हेला 180 डिग्री इक्वेशन दुईटी को लक्ष्य कर उभय कोण पी कमन अच्छी राइट हैंड साइड मध्य समान अच्छी राइट हैंड साइड कौन अच्छी 180 डिग्री तेणु दुई समीकरण को नहीं आम लिखिपर दुई समीकरण जेहेतु राइट हैंड साइड समान समीकरण दुईटी समान हे तेणु आम लिखा जे कोण पी बी डी प्लस कोण पी डी बी समान कोण पी ए सी प्लस कोण पी सी ए आम यहाँ कौटू पाइले समीकरण तीन आउ चार राइट हैंड साइड समान तेणु समीकरण तीन आउ चार समान बोली लिखिपर लेफ्ट हैंड साइड पी बाद देले आम कोण पी उभय अच्छी तेणु पाइले पी बी डी प्लस पी डी बी कोण समान कोण पीएसी प्लस कोण पीसीए किंतु दुई कोणर परिमाण समान होइतिबारु मु लेखिपारिबी पी बी डी आउ पी डी बी रो समष्टि को ट्वाइस कोण पी बी डी सेहीपरि राइट साइड लिखले ट्वाइस कोण पीएसी तेणु कोण पी बी डी समान पीएसी मात्र आमे पी बी डी आउ पी ए सी को जदि लक्ष्य करिबा बाहु तुम्हें देख सरल रेखा बी डी आउ एसी को आउ ए बी को छेदक देख अनुरूप कोण समान होइतिबारु आमे कहि पारिबा एसी समांतर बी डी तेबे प्रमाणित हला दुई भाग जाक एसी समांतर बी डी आउ पी ए समान पी सी एटा गोटे दीर्घ उत्तरमूलक प्रश्न किंतु बहुत उपादेय प्रश्न तुमको आगुरु मध्य कहिछि अनेक गुड़िक प्रमाण जोटा तुम्हारे अनुशीलन अच्छी प्रश्न आकार रे सही प्रमाण गुड़िक प्रयोग करके आम क्षुद्र उत्तरमूलक प्रश्नर मध्य समाधान करिपारु परीक्षा रे जदि आम प्रमाण करथुवा तथ्य को मने रखिबा तेबे क्षुद्र उत्तरमूलक प्रश्न समाधान करिबारे आमको खूब साहाय्य होइथाय तेबे आउ गोटी प्रकार क्षुद्र उत्तरमूलक प्रश्न मु नेबी मु काहेकि क्षुद्र उत्तरमूलक प्रश्न उपरे बेसी जोर दउछि कारण सेगुडिक जेते तुम्हें अभ्यास करिबो परीक्षा रे उत्तर तुम्हें खूब सहज रे जल्दी करि पारिबो आउ गोटे क्षुद्र उत्तरमूलक प्रश्न को आमे जिबा जे प्रश्न रे देख गोटे चित्र अच्छी चित्र रे गोटे सरल रेखा दुईटी एक केंद्रिक वृत्त को एस वन ओ एस टू एक केंद्रिक वृत्त गोटे सरल रेखा ताकु ए सी डी आउ बी बिंदु रे छेद करुची प्रमाण कर जे ए सी समान बी डी तुम्हें मन पकाओ तुम्हें नवम श्रेणी में करिच बहुत क्षुद्र उत्तरमूलक प्रश्न देथाय किछि स्थान देथाय खाता रे लेखिबा पई ताकु एठी एई जो प्रमाण करटा आमे सेई स्थान रे छो आमे लेखिबा चित्र रे हमर दिया हेछि तबे ब्लैक बोर्ड रे कर नबा एस वन आउ एस टू दुईटी वृत्त एक केंद्रिक वृत्त अर्थात वृत्त दुईटी रो केंद्र हेला ओ प्रश्न को भल भाव बुझा दरकार प्रश्न भल भाव बुझी से ही अनुसार आम चित्र करिबा चित्र जदि भूल हेला आम प्रश्न समाधान करने को आमको असुविधा होता है गोटे सरल रेखा ताकु ए सी एवं डी बी बिंदु रे छेद करुची ए सी डी बी बिंदु रे छेद करुची आमे प्रमाण करिबा जे एसी समान डीबी ए एसी आउ डीबी समान बोली प्रमाण करिबा प्रमाण रे आमे लेखि पारिबा प्रथमे आमे गोटे अंकन करि दउ सेति पई ओ एक्स लंब ए बी प्रति अंकन लेखिबा आमे ओ एक्स लंब ए बी प्रति वर्तमान लक्ष्य कर जेहेतु ओ एक्सटा लंब ए बी प्रति एस वन वृत्तर ए बी ज्या वृत्तर केन्द्र रु अंकित लंब ज्या को समद्विखंड करे तेणु मु लेखि परिबि ए एक्स समान बी एक्स एटा होची एस वन वृत्त पई सेई परी एस टू वृत्तर सी
सीडी हला जा ओएक्स लंब सीडी प्रति तेणु आम लिखी परिवा सी एक्स समान डीएक्स एटा एस टू वृत्त पाई वृत्त दुईटर केन्द्र ओ समान अच्छी ए दुईटी को नहीं है बर्तमान देख ए एक्स माइनस सी एक्स इज इक्वल टू बी एक्स माइनस डीएक्स तेणु आम लिखिपर एक्स रु जदि सी एक्स को बाद दौचे आम पाचे ए सी से हीपरी बी एक्स रु डीएक्स को बाद ने आम पाचे बी डी आम प्रमाणित कले जे ए सी समान बी डी प्रमाण करने को कहाई ए सी समान बी डी तबे आउ गोटे प्रश्न को जीवा आउ गोटे क्षुद्र उत्तरमूलक प्रश्न मुने भी एही प्रश्न गुड़िक समाधान कले आम जहाँ उपपाद्य पढ़ीचे सेगुड़िकर प्रयोग आम बारंबार करिबा एवं बारंबार प्रयोग कला द्वारा तुमर तथ्य गुड़िक भल भाव मन रही पार तेबे आउ गोटे प्रश्न को आम जीवा गोटे वृत्तर केन्द्र ओ गोटे वृत्तर केन्द्र ओ एवं यार एक ज्या ए बीर मध्यबिंदु हूँ डी यार एक ज्या ए बीर मध्यबिंदु डी मध्यबिंदु ओ कोण ओ बी डी हेला 30 डिग्री कोण ओ बी डी 30 डिग्री बोली दत्त अच्छी जेहेतु मध्यबिंदु हेला डी ओ डी आमे जदि जोड़ी दबा ओ डी ए बी प्रति लंब हेबो तेबे से पचारची कोण ए ओ बी रो परिमाण केते हेबो कोण ए ओ बी रो परिमाण केते हेबो एठी देख तुम्हें आमे मु कहिले मध्यबिंदु को जदि केन्द्र सांगे जोड़ी दबा सेटा ज्या प्रति लंब हेबो आमे उपपाद्य रे पढ़ीचे ए कोणटी 30 डिग्री बोली दत्त अच्छी ताले ए कोण एटा गोटे समकोणी त्रिभुज कोण डी ओ बी रो परिमाण हो जीव 60 डिग्री से हीपरी जदि आम ए को जोड़ी दबा ओ बी आउ ओ ए समान आम जानीचे व्यासार्ध तेणु ए त्रिभुज मध्य कोण ओ बी ए जी कोण ओ ए बी मध्य से हम 30 डिग्री तेबे ए कोणटी केते डिग्री हम 60 डिग्री तेबे कोण ए ओ बी रो परिमाण केते हला 120 डिग्री एहिपरि आमे अनेक गुड़िए क्षुद्र उत्तरमूलक प्रश्नर समाधान करी अभ्यास करिबा तेबे आमे आउ गोटे प्रश्न को जीवा आउ गोटे प्रश्न खूब शीघ्र आमे समाधान करिबा जे दत्त अछि 10 सेंटीमीटर व्यासार्ध विशिष्ट गोटे वृत्तर दुईटी समांतर जा तुम्हें माने अनेक गुड़िए प्रश्न समाधान कलणी एबे जानिपर सहजरे समाधान करिबा व्यासार्ध देछि 10 सेंटीमीटर दुईटी समांतर ज्या मध्यरे दूरता देछि 10 सेंटीमीटर मुए प्रश्नर टी नबार कारण हैला आमे अनुसिद्धांत पढ़ीतिले जे दुईटी समांतर ज्या र समद्विखंडक लंब केउठी मिलित होंती वृत्तर केन्द्र ठारे मिलित होंती व्यासार्ध देला 10 सेंटीमीटर एवं एई जो दूरता ज्या मध्यरे दूरता मध्य कहिछि 10 सेंटीमीटर व्यासार्ध मध्य कहिला 10 सेंटीमीटर किपरि समाधान करिवो एवं ए बी कहिछि ए बी ज्यार केन्द्र ठारु ए बी ज्या केन्द्र ठारु 6 सेंटीमीटर दूरता रे अवस्थित हेले ए बी आउ सी डी रो दैर्घ्य निरूपण कर ए बी रो दैर्घ्य आउ सी डी रो दैर्घ्य बाहर करिवा आमे एटा टोटालटा 10 सेंटीमीटर एटा 6 हेला टू एटा हबो 4 सेंटीमीटर सेमती पिथागोरस उपपाद्य अनुसार आमे पाई परिबा एक्स निर्णय करि परिबो केमती एक्स हबो 10 रो स्क्वायर माइनस 6 रो स्क्वायर रो वर्गमूल करि एक्स बाहर करि परिबो आउ ए बी हबो 2x 2x सही परि आमे यदि ओसी को जोड़ी दबा एटा हला 10 सेंटीमीटर एटा हला 4 सेंटीमीटर तेणु सी वाई हबो 10 रो स्क्वायर माइनस 4 रो स्क्वायर रो रूट ओवर आउ सी डी हबो 2 ऑफ
सी हम सीवाई रुई गुण तुम्हें यहाँ क्याकुलेसन करें बहुत गुड़े प्रश्न समाधान करवा एवं जहाँ पढ़ीचे से सबूर आम प्रयोग करवा तुम अनुशीलनी प्रश्न गुड़िक समाधान कर तेरे आज अध्याय आम उपाद्य सात आठ आउ नौ तार अनुसिद्धांत प्रमेय जहाँ पढ़िले से सबूर आलोचना करी आउ थरे प्रश्न समाधान करे तेब मु भावुची तुम्हें माने एई अध्याय देखिला परे किछि अभ्यास हला परे सहजरे प्रश्न गुड़िए समाधान करि पारिबो तेबे आजिर अध्याय को एठी रखिबा धन्यवाद।